प्रथम सर्ग इसमें निर्भैता की याग सबसे स्रेष्ट वही ब्राह्मन है हो जिसमें तब त्याग तेजश्वी सम्मान खोजते नहीं गोतर बतलाके पाते हैं जग से प्रसस्ति अपना कर तब दिखलाके हीन मूल की ओर देख जग गलत कहे या ठीक वीर खींच कर ही रहते हैं इतिहासों में लीक जिसके पिता सुर्य थे माता कुंती सती कुमारी उसका पलना हुआ धार पर बहती हुई पिटारी सूत बंस में पला चकहा भी नहीं जननी का चीर निकला करन सभी यूबकों में तब भी अदबुतवीर तन से समर शूर मन से भावुक सवभाव से दानी जाती गोतर का नहीं शिल का पौरुस का अभिमानी ग्यान ध्यान सस्त्र सस्त्र का करशम्य अभियास अपने गुन का किया करने आप स्वेम सुविकाश अलग नगर के कोला हल से अलग पूरी पुरजन से कठिन शादना में उद्ध्योगी लगा हुआ तनमन से निज शमादी में निरत सदा निज कर मठता में चूर वन कुशुम सा खिला करन जग की आखों से दूर नहीं फूलते कुशुम मातर राजाओं के उपवन में अमितवार खिलते वे पुरसे दुरकुंज कानन में समझे कौन रहस्य परकृति का बड़ा अनोखा हाल गुदरी में रखती चुन चुन कर बरे की मतीलाल जलद पटल में छिपा किन्तू रवी कब तक रह सकता है युग की अवहेलना शूर मा कब तक सह सकता है पाकर समय एक दिन आखिर उठी जवानी आग फूट परी सब के समझ पौर उसकी पहली आग रंग भुमी में अरजुन था जब समा अनोखा बांधे बड़ा बढ़ा भीर भीतर से सहसा कर्न शराशन साधे कहता हुआ तालियों से क्या रहा गर्ब में फूल अरजुन तेरा सुयस अभी छन में होता है धूल तूने जो जो किया उसे मैं भी दिखला सकता हूँ चाहे तू कुछ नए कलाएं भी सिखला सकता हूँ आख खोल कर देख कर्न के हाथों का व्यापार फूले सस्ता सुयस प्राप्त कर उसनर को धिककार इस प्रकार कह लगा दिखाने कर्न कलाएं रन की सवा अस्तभद रह गई गई रह आख टंगी जन जन की मंत्र मुग्द सामोन चतुर्दिक जन का पारावार गूंज रही थी मात्र करन की धन्वा का तंकार फिरा कर्न त्यों साध हु साध हु कह उठे सकलनर नारी राजबन सिके नेताओं पर पड़े विपद अतिभारी द्रोन भिश्म अरजुन सब फीके सब हो रहे उदास एक सुयोधन बढ़ा बोलते हुए वीर सावास दंद युद्ध के लिए पार्थ को फिर उसने ललकारा अरजुन को चुप ही रहने का गुरू ने किया इशारा किरपाचारे ने कहा सुनो हे वीर यूवक अंजान भरतवन्स अवतन्स पान्डू की अरजुन है संतान छत्रिये है यह राज पुत्र है यूँ ही नहीं लड़ेगा जिस तिस से हाथा पाई में कैसे कूद पड़ेगा अरजुन से लरना हो तो मत गहो सभामे मौन नाम धाम कुछ कहो बताओ की तुम जाती हो का जाती हाई दी जाती कर्न का हिर्दै छोब से डोला कुपित सुरी की और देख वह भीर क्रोध से बोला जाती जाती वही रटते हैं जिनकी पुझी केवल पासंड मैं क्या जानू जाती हैं ये मेरे भुजदंड उपर सिर पर कनक छतर भीतर का लेके काले सरमाते हैं नहीं जगत में जाती पूछने वाले सूत पुत्र हूँ मैं लेकिन थे पिता पार्थ के कौन साहस हो तो कहो गलानी से रह जाओ मतमाँ मस्तक उचा किये जाती का नाम लिये चलते हो पर अधर्म मैं शोशन के बल से सुख में पलते हो अधम जातियों से थर-थर कापते तुम्हारे प्रान चल से मांग लिया करते हो अंगूठे का दान पूछो मेरी जाती सकती हो तो मेरे भुजवल से रवी समान दी पितललाट से और कवच कुंडल से परो उसे जो जलक रहा है मुझे में तेज प्रकाश मेरे रोम रोम में अंकित है मेरा इतिहास अरजुन बराबीर छत्रिये है तो आगे वह आवे छत्रियत्व का तेज जरा मुझे को भी तो दिखलावे अभी छीन इस राजपुत्र के करसे तीर कमान अपनी महजाती की दूँगा मैं तुम को पहचान किरपाचार्य ने कहा विर्था तुम कुरुध हुए जाते हो साधारन सी बात उसे भी समझ नहीं पाते हो राज पुत्र से लड़े बिना होता हो अगर अकाज अरजित करना तुम्हें चाहिए पहले कोई राज कर्न हत्प्रभ हुआ तनिक्यों मन ही मन कुछ भरमाया सहन सका अन्याय सुयोधन बढ़कर आगे आया बोला बरा पाप है करना इस प्रकार अपमान उस नर का जो दीप रहा हो सचमुच सुर्य समान मूल जानना बरा कठिन है नदियों का बीरों का धनुस छोर कर और गोत्र क्या होता रंधीरों का पाते हैं सम्मान तपोवल से भूतल परसूर जाती जाती का शोर मचाते केवल कायर और करूर किसने देखा नहीं करन जब निकल भीर से आया अनाया से आतं के एक संपुन शभा पर छाया करन भले ही सूत पुत्र हो अथवा स्वपच चमार मलीन मगर इसके आगे हैं सारे राज कुमार करना क्या अप मान ठीक है इस अनमोल रतन का मान अबता की इश्विभूती का धरती के इस धनका बिना राज यदी नहीं वीरता का इसको अधिकार तो मेरी यह खुली घोसना सुने सकल संसार अंग देश का मुकुट करन के मस्तक पर धरता हूँ एक राज इस महावीर के हित अरपित करता हूँ रखा करन के सिर पर उसने अपना मुकुट उतार गूंजा रंग भूमी में दुर्योधन का जय जयकार करन चकित रह गया सुयोधन की इस प्रम किरपा से फूट परा मारे किरत गयता के भर उसे भुजा से दुर्योधन ने हिरदय लगा कर कहा बंधू हो शांद मेरे इस छुद्र उपहार से क्यूं होता उदब्रांद किया कौन सा त्याग अनोखा दिया राज यदी तुझको अरे धन्य हो जाएं प्रान तू ग्रहन कर यदी मुझको करन और गल गया हाई मुझे पर भी इतना अशने वीरवंदू हम वे आज से एक प्रान दो दे भरी सभा के बीच आज तूने जो मान दिया है पहले पहल मुझे जीवन में जो उत्थान दिया है उरिन भला हो उंगा मुझसे चुका कान सा दाम किरपा करें दीन मान की आउ तेरे कोई काम घेर खरे हो गए करन को मुझत मुख़ पूरवासी होते ही हैं लोग सूरता पूजन के अभिलासी चाहे जो भी कहें द्वेस इर्श्या मित्या अभिवान जनता निज आराद देवीर को पर लेती पहचान लगे लोग पूजने करन को कुंकम और कमल से रंग हुमी भर गई चतुरदिक पुलका कलकल से विनैपूर्ण परतिवंदन में जियों जुका करन शविसेश जनता विकल पुकार उठी जै महाराज अंगेश महाराज अंगेश तीर सा लगा हिर्दय में जाके विफल क्रोध में कहा भीम ने और नहीं कुछ पाके है की जारे पूज आज तक रहा यही तो काज देश का विश्मन में धरते हो बरे वनस शे क्या होता है खोटे हो यदि काम नरका गुन उजवल चरित रहे नहीं वनस धनधान सच मुछ ही तो कहा करने तुम्ही कौन हो बोलो जन में थे किस तरह ग्यात हो तो रहस से अब खोलो अपना अबगुन नहीं देखता अजब जगत का हाल निज आखों से नहीं सूझता सच है अपना भाल किरपा चार आपरे बीच में बोले अच्छी यह क्या है तुम लोगों में बची नाम को भी क्या नहीं हया है चलो चलें घर को देखो होने को आई साम ठके हुए होंगे तुम सब चाहिए तुम्हें आराम रंग भुमी से चले सभी पुरवासी मोद मनाते कोई करन पार्थ का कोई गुन आपस में गाते सबसे अलग चले अरजुन को लिये हुए गुरुदरोन कहते हुए पार्थ पहुचा यह राहु नया फिर कौन जन में नहीं जगत में अरजुन कोई परतिबल तेरा टंगा रहा है एक इसी पर ध्यान आज तक मेरा एक लब से लिया अंगूठा कढ़ी मुक से आह रखा चाहता हूँ निसकंटक बेटा तेरी राह मगर आज जो कुछ देखा उससे धीरज हिलता है मुझे कर्ण में चरम बीरता का लच्छन मिलता है बढ़ता गया अगर निसकंटक यह उद्वत भटबाल अरजुन तेरे लिए कभी यह हो सकता है काल सूच रहा हूँ क्या उपाए मैं इसके साथ करूँगा इस प्रचंड तम धुमके तू का कैसे तेज हरूँगा सिस बनाऊं गाना कर्ण को यह निश्चत है बात रखना ध्यान विकट प्रतिफट का पर तू भी है तात रंग भूमी से लिए कर्ण को कौरव संख बजाते चले जूमते हुए कुसी में गाते मौज मनाते कंचन के युग शैल शिखर्शम सुगठित सुगर शुवन गलवा ही दे चले परश पर दुरियो धन ओकर्ण बरीत रिप्ति के शाथ शुरेशी तल अस्ता चल पर से चूम रहे थे अंग पुत्र का श्निक दिशुकू मलकर्शे आज न था प्रिये उन्हें दिवसका शमेशिद आउशान विरम गया च्छन एक छित पर गती को छोर विमान और हाए रनिवास चला वापस जब राजभवन को सब के पीछे चली एक वी कला मसो शतीमन को उजर गये हूं शुपन कि जैसे हार गई हो दाओं नहें उठाए भी उठ पाते थे कुंती के पाओं